प्रिया जी, आपका कॉल आया है। हेलो मिस प्रिया जी, आपको कोई दिल से याद कर रहे हैं। प्लीज आप कॉल उठाइए जल्द से जल्द, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस प्रिया प्लीज पिक अप द कॉल। प्रिया जी, आप कहाँ पे हैं? आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है, इसीलिए आपको बार बार कॉल कर रहे हैं। मिस प्रिया प्लीज पिक अप द कॉल। मिस प्रिया जी, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। प्लीज आप जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा।